बदलते मौसम के साथ साथ ये देखा जाता है कि लोगों को सर्दी, खांसी, जुखाम, जनरली गले में खड़ास, छींके आना, ये सब होता रहता है और लोग डी कोल्ड, एलेग्रा जैसी मेडिसिन्स लेते रहते हैं और कभी कभी बुखार भी आ जाता है, हाई फीवर भी हो जाता है, लोग हॉस्पिटल के चक्कर लगाने लगते हैं। आइए हम जानें कि साइकोन्यूरोबिक प्रोग्रामिंग के द्वारा इससे कैसे मुक्ति पा सकते हैं। हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर चंद्रशेखर तिवारी आपको साइकोन्यूरोबिक प्रोग्रामिंग के द्वारा सेल्फ हीलिंग कैसे करें ये आज बताने जा रहा हूँ। देखिए, सर्दी, खांसी, जुखाम ये होना अर्थात हमारे शरीर में आकाश तत्व का इम्बैलेंस होना है, क्योंकि आकाश तत्व हमारे थ्रोट चक्र को रिप्रेजेंट करता है, जिसको बोलते हैं विशुद्धि चक्र। विशुद्धि चक्र जब कमज़ोर हो जाता है यानी आकाश तत्व कमज़ोर हो जाता है। जब आकाश तत्व कमज़ोर हो जाता है तो बाहर के आकाश में जैसी वायु होती है, जलवायु होती है, उसका प्रभाव हमारे ऊपर पड़ता है, तो हमारा थ्रोट सबसे पहले अफेक्टेड हो जाता है, जिसको हम बोलते हैं एलर्जी हो गई। मौसम में चेंज और एलर्जी, तो इसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं? आपको छींकी आ रही है, जुखाम आ रहा है, नोज से पानी निकल रहा है, कैसे ठीक कर लेंगे तुरंत? इसके लिए आपको विशुद्धि चक्र को तुरंत ठीक करना पड़ेगा। विशुद्धि चक्र को ठीक करने के लिए सबसे पहले तो इन्फेक्शंस जो हुआ है उससे फाइट करना पड़ेगा, और फाइटिंग पावर आपको मिलती है शिवलिंग मुद्रा से। क्योंकि साइकोन्यूरोबिक प्रोग्रामिंग में आपको याद रहे कि हम 3 चीज़ बताते हैं। एक मुद्रा, दूसरा स्पिरिचुअल इमोशनल कलर कमिंग फ्रॉम द सोर्स दैट इज ऑलमाइटी गॉड, जिसको हम सिक्फा कहते हैं। सिक्फा अर्थात स्पिरिचुअल इनकॉर्पोरियल गॉड फादर ऑलमाइटी। और तीसरा ब्रह्मनाद साउंड। इन तीनों के इंटीग्रेटेड अप्रोच से आप इसको तुरंत ठीक कर सकते हैं। तो आप के अंदर इन्फेक्शन से फाइट करने के लिए कौन सी मुद्रा करनी है? वह है शिवलिंग मुद्रा। शिवलिंग मुद्रा आपको जानते हैं, ये लेफ्ट थंब अप, राइट हैंड को ऐसे करें और इसको ऐसे कर लें, ऐसे। इस मुद्रा के करने से आपके अंदर जो आकाश तत्व है वो मजबूत हो जाता है, और साथ साथ बॉडी के अंदर फाइटिंग पावर आ जाती है। जो एलर्जी आपके शरीर के अंदर आई है उससे इससे फाइटिंग मिलती है। और इसके साथ में आप कौन सा कलर देखेंगे? इसमें आप ब्लू कलर देखेंगे। मुद्रा शिवलिंग और ब्लू कलर, क्योंकि विशुद्धि चक्र का कलर क्या होता है? ब्लू। और ब्लू कलर को फील करना है कि ब्लू कलर का शावर आपके ऊपर आ रहा है। कहाँ से आ रहा है? ऑलमाइटी अथॉरिटी से, सुप्रीम डॉक्टर से। सुप्रीम डॉक्टर से ब्लू कलर की एनर्जी आ रही है, जो कान, नाक, गले में आ रही है, थ्रोट में आ रही है और पूरे बॉडी में जा रही है। और इसके अंदर इमोशन को फील करना है। क्या? आई एम पीसफुल। मन ही मन जब कलर आए तो आपको फील करना है कि आई एम पीसफुल, आई एम पीसफुल, आई एम पीसफुल, आई एम पीसफुल। ये 10 मिनट करना है, और 10 मिनट करते करते आपको साउंड हमिंग करना है, जीभ को तालू में लगा के।
ये करना है हमिंग, लंबा सांस, शिवलिंग मुद्रा, सोर्स से ब्लू कलर की शावर, ये साथ साथ करना है। और साथ साथ कौन से इमोशन को फील करना है आपको? शांति की। आप बीच में अंदर ही अंदर मन ही मन बोलते रहना है, आई एम पीसफुल, आई एम पीसफुल। और आपके अंदर इम्यूनिटी पावर बढ़ रही है, इन्फेक्शन से लड़ने की शक्ति बढ़ रही है, ऐसा फील करना है। आप देखेंगे इससे तुरंत आपको फील होगा कि आपकी एनर्जी बढ़ गई, आपके अंदर गर्माहट आएगी। लेकिन जिनको ब्लड प्रेशर, हाई बीपी है, वो इस मुद्रा को करने के बाद तुरंत अपान वायु मुद्रा जरूर करेंगे, क्योंकि इससे बीपी थोड़ी बढ़ती है। इसलिए उस बढ़ी हुई बीपी को तुरंत कम करने के लिए 10 मिनट ये मुद्रा और 10 मिनट अपान वायु मुद्रा, इसको कर लेंगे ताकि, और इसमें आप क्या करेंगे, फील करेंगे, लंबी सांस लेंगे और फील करेंगे कि पूरे लंग्स में वायु तत्व जा रहा है और पूरे लंग्स के ब्रोंक्यूल्स को क्लीन कर रहा है। इसमें आप ग्रीन कलर देख सकते हैं और उस शावर को परमात्मा से फील कर सकते हैं कि ग्रीन कलर का शावर आ रहा है, हमारे लंग्स को क्लीन कर रहा है। लंग्स में परमात्मा की प्रेम की शक्ति आ रही है, क्षमा करने की शक्ति आ रही है। और आप साथ साथ मन में फील करिए कि हमारे अंदर प्रभु प्रेम बरस रहा है। ये सब प्योर इमोशंस हैं। प्योर इमोशन से आपके अंदर इम्यूनिटी पावर बढ़ जाती है, शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है और साथ साथ मन शांत हो जाएगा, मन में प्रेम भाव उत्पन्न होगा। यही तो वैल्यूज है, जो वैल्यूज आज खत्म हो गई है। इस वैल्यूज के द्वारा ही हमें होलिस्टिक हेल्थ मिलता है। होलिस्टिक हेल्थ का मतलब क्या हुआ? फिजिकल हेल्थ, मेंटल हेल्थ, इमोशनल हेल्थ, सोशल हेल्थ एंड स्पिरिचुअल हेल्थ। होलिस्टिकली हेल्दी हो जाते हैं, भागने के बजाय, टेंशन होने के बजाय। इससे आपको तुरंत फायदा होता है। दूसरी बात, हाई फीवर हो जाए तब क्या करना है? ये मुद्रा करने के बाद में आप दाहिने करवट लेट जाइए, राइट साइड, जिससे आपकी बाईं नाक से ही श्वास आए और श्वास जाए। लेफ्ट नॉस्ट्रिल ब्रीदिंग। लेफ्ट नॉस्ट्रिल ब्रीदिंग करने से जो फीवर है वो रिड्यूस हो जाता है। और लेटे लेटे ही ब्लू कलर का शावर लीजिए। फील कीजिए कि आपको परमात्मा से ब्लू कलर की शावर आ रही है, शांति की फीलिंग आ रही है, आपके बॉडी का टेम्परेचर कम हो रहा है और आप बिल्कुल हील हो रहे हैं। गॉड आपको हील कर रहा है। दिस इज डिवाइन हीलिंग। गॉड सुप्रीम डॉक्टर है, क्योंकि डॉक्टर्स भी क्या बोलते हैं? वी ट्रीट, ही क्योर्स, ही इज अल्टीमेट डॉक्टर। इसलिए उनकी पूजा वैद्यनाथ के रूप में भी होती है। 12 ज्योतिर्लिंग में एक ज्योतिर्लिंग भगवान वैद्यनाथ के नाम से है। ही इज डॉक्टर्स डॉक्टर, हीलर्स हीलर, सुप्रीम हीलर, सुप्रीम डॉक्टर। और उनके पास हीलिंग किस चीज़ से होती है? वैल्यूज से, क्योंकि ये वैल्यूज हमारे अंदर ही है। लेकिन ये वैल्यूज अंदर ही दबी रह जाती है। दबी रहने से हमारे जो प्रकृति के 5 तत्व हैं वो हावी हो जाते हैं। इसलिए नेचुरल हीलिंग का मतलब क्या होता है? नेचुरल हीलिंग का मतलब सिर्फ बाहर से कुछ नेचुरल चीज़ खाने पीना नहीं, उस खाने पीने के साथ साथ योर नेचर्स हीलिंग, आपका जो स्वभाव है, नेचर है, उसकी हीलिंग की ज़रूरत है। उस नेचर के स्वभाव में क्या होना चाहिए? शांति होना चाहिए, प्रेम होना चाहिए, क्षमा की भावना होनी चाहिए। ये लाना अपने अंदर, इसको फील करना और इस नेचर को लाने के लिए सुप्रीम नेचर से कनेक्शन करना, यही नेचुरल हीलिंग है, जो रियल नेचुरल हीलिंग है। रादर देन नेचुरल हर्ब्स खाने के लिए, वो खाइए, मना नहीं है,
लेकिन ये जड़ है, इस जड़ से आप हील हो सकते हैं। और आप अदरक का पानी पी सकते हैं, अदरक की चाय भी ले सकते हैं, गरम गरम चीज़ें भी ले सकते हैं ये एक्सरसाइज करने के बाद में। और आप देखेंगे 2-3 बार एक्सरसाइज करने से ही फ़ायदा हो जाता है। तो दिस इज़ द नेचुरल वे ऑफ हीलिंग टू बैलेंस योर विशुद्धि चक्र। विशुद्धि चक्र में जो आकाश तत्व है आपके बैलेंस हो जाएगा, और बैलेंस हो जाएगा, कफ कोल्ड 1 दिन के अंदर ही कंट्रोल हो जाएगा। आपको बाहर से दवाइयाँ लेने की ज़रूरत ही नहीं होगी। आपकी बॉडी आपको सपोर्ट करेगी हील होने में, माइंड सपोर्ट करेगा। तो ये इजी है, लेकिन करना आपको है। और लोग सोचते हैं कि कौन करे, चलो दवाई ही खा लेते हैं, वो इजी है, खा के सो गए। अरे इसको करने से आपका रियल नेचर हील होता है, परमात्मा से कनेक्शंस होता है, भगवान की याद होती है, आपकी स्पिरिचुअल पावर बढ़ जाती है, पीस ऑफ माइंड मिलता है। तो ये नहीं चाहिए, ये इजी है, ये कर सकते हैं आप। यू कैन डू इट एंड यू कैन हील योरसेल्फ। थैंक यू।